अब अगली कवित्री है हमारी पूनम चंद्रा मनु। पूनम चंद्रा मनु उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में जन्मी। गढ़वाल विश्वविद्यालय से इन्होंने एमए अंग्रेजी की शिक्षा प्राप्त की। छोटी उम्र से ही इन्हें कविताएं लिखने की रुचि रही। इनकी एक पुस्तक जज्बात नाम से प्रकाशित हुई और एक उपन्यास वादों की परछाइयां प्रकाशित हुआ। वह हिंदी राइटर्स गिल्ड के निदेशक मंडल की सदस्य हैं और गिल्ड के प्रमोशन एवं तकनीकी कार्यों को देखती हैं। आइए सुनते हैं पूनम चंद्रा जी की रचनाएं। स्वागत है पूनम जी आपका। धन्यवाद कृष्णा जी। मैजिक मैन एंड चंद्रा जी का हार्दिक धन्यवाद। सभी का धन्यवाद करते हुए अपना कविता पाठ आरंभ करती हूँ। मेरी पहली कविता है पिता के लिए और ये लगभग सभी लोगों ने सुनी हुई है। मुझे पूरी आशा है, उम्मीद है कि ये सबको पसंद आएगी। जो सुनने वाले श्रोता इस वक्त जुड़े हुए हैं हमसे, मैं उनका हार्दिक धन्यवाद करते हुए इस कविता को, पहली कविता को पढ़ रही हूँ। इसका शीर्षक है पिता हो तुम। पिता हो तुम, गर्मी की दोपहर में जलकर जो साया दे वो दरख्त हो। गर्मी की दोपहर में जलकर जो साया दे वो दरख्त हो। बच्चों की किताबों में जो अपना बचपन ढूंढे वो उस्ताद हो तुम। पिता हो तुम, पिता हो। दुनिया से लड़ने का रगों में खून बनकर बहने का जज्बा तुम हो। पिता हो तुम। अपने खिलौनों को हर वक्त तराशने के लिए हाथों में गीली मिट्टी लिए रहता है वो कुम्हार हो तुम। अपने खिलौनों को हर वक्त तराशने के लिए हाथों में गीली मिट्टी लिए रहता है वो कुम्हार हो तुम। पिता हो तुम, पिता हो। अपने अधूरे ख्वाबों को पूरा जीने के लिए खुद की नींद को जो बांध कर फेंक दे वो हौसला तुम हो। अपने अधूरे ख्वाबों को पूरा जीने के लिए खुद की नींद को जो बांध कर फेंक दे वो हौसला तुम हो। पिता हो तुम। खुद से भी ज्यादा ऊंचाई से देख पाए इस दुनिया को, इसलिए बच्चों को कांधों पर उठाए फिरते हो। खुद से भी ज्यादा ऊंचाई से देख पाए इस दुनिया को, इसलिए बच्चों को कांधों पर लिए फिरते हो। आने वाले कल की नींव रखने वाले कारिंदे हो तुम। पिता हो तुम, पिता हो। घर जन्नत है। घर जन्नत है तो उसका आसमां तुम हो। पिता हो तुम, पिता हो। किसी भी खानदान की बुनियाद सिर्फ तुम हो, सिर्फ तुम। पिता हो तुम, पिता हो। मुझे उम्मीद है यह कविता आपको पसंद आई होगी। चलिए, अभी कृष्ण जन्माष्टमी अभी हुई है तो उस पर जो मैंने कविता लिखी है, हम सभी जानते हैं जब कृष्ण जी की बात हो तो और उसमें होली का जिक्र न हो, फाग का जिक्र न हो तो वो ऐसा नहीं होता। तो चलिए आपको ब्रज ले चलते हैं। ब्रज चलिए। और कृष्ण इस वक्त होली खेल रहे हैं तो आसपास का माहौल क्या है जरा मेरे साथ चलिए वहां पे। तो कविता का शीर्षक है ब्रज में फाग। नभ धरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। नभ धरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। भाव विभोर हो सब कृष्ण संग खेले फाग। नभ धरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। भाव विभोर हो सब कृष्ण संग खेले फाग। सूर्य किरण सलोने से छनकर भूमि पर करे सुंदर अल्पना। सूर्य किरण सलोने से छनकर भूमि पर करे सुंदर अल्पना। ब्रज धरा केशव रंग में रंग कर देखो स्वर्ण भैयाज। ब्रज धरा केशव रंग में रंग कर देखो स्वर्ण भैयाज। नभ धरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। ग्वाल बाल गोविंद संग नृत्य कला सीखे। ग्वाल बाल गोविंद संग नृत्य कला सीखे। पाताल हर्ष विभोर होवे जब हरि चरण दे थाप। पाताल हर्ष विभोर होवे जब हरि चरण दे थाप। नभ धरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। गैया रंभाकर गल घंटियां छनकाएं। गैया रंभाकर गल घंटियां छनकाएं।
ताल मिलाकर ध्वनि से मिलाए थाप से थाप। गैया रंभाकर गलगंटियां छनकाएं ताल मिलाकर ध्वनि से मिलाए थाप से थाप। मनमोहक मधुर छवि शाम को सुंदर बनाए। मनमोहक मधुर छवि शाम को सुंदर बनाए। हर गोपी खुद मदन भई सुध बुध सारी बिसराए। मुरली ध्वनि ने देखो वो मोह फाश फेंका आज। मुरली ध्वनि ने देखो वो मोह पाश फेंका आज। नवधरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। मनोहर की छवि से चकित। मनोहर की छवि से चकित केवल नर नारी ही नहीं। मनोहर की छवि से चकित केवल नर नारी ही नहीं। जमुना तट गोवर्धन पर्वत पुष्प तरु लता मोर पंख कोई भी स्वयं के बस में नहीं आज। मनोहर की छवि से चकित केवल नर नारी ही नहीं। यमुना तट गोवर्धन पर्वत पुष्प तरु लता मोर पंख कोई भी स्वयं के बस में नहीं आज। नभधरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। राधिका माधव संग बैठ झूला झूले। राधिका माधव संग बैठ झूला झूले। प्रेम पेंग बढ़ाकर गगन छुले आज। नभधरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। नंद गोपाल यादवेंद्र मुरली मनोहर श्याम। नंद गोपाल यादवेंद्र मुरली मनोहर श्याम। उसी रूप में सब संग रंग खेले जिसने जो दिए उनको नाम। उसी रूप में सब संग रंग खेले जिसने जो दिए उनको नाम। नभधरा दामिनी नर नारी रास रंग राग। भाव विभोर हो सब कृष्ण संग खेले फाग। सब कृष्ण संग खेले फाग। मुझे उम्मीद है आप लोग ब्रज पहुंच गए होंगे। हम भी वही पुष्पलता हैं और वो है, तो आपको ये कविता पसंद आएगी। गिरधर पे मैंने कुछ और कविताएं भी लिखी है जिसमें अगली कविता मैं प्रस्तुत कर रही हूँ। कृष्ण की छवि अपने मन में बसाएं और फिर सुने इसे। गिरधर। सांवरी घटाएं पहनकर जब भी आते हैं गिरधर। सांवरी घटाएं पहनकर जब भी आते हैं गिरधर तो शाम बन जाते हैं। सांवरी घटाएं पहनकर जब भी आते हैं गिरधर तो शाम बन जाते हैं। बांसुरी अधरों का स्पर्श पाने को व्याकुल है। बांसुरी अधरों का स्पर्श पाने को व्याकुल है। वो खुद से ही कहती है। जाने अब का सांवरी घटाओं में क्या ढूंढ रहे हैं। राधे के आने तक मुझे क्यों नहीं सुन लेते। जाने अब सांवरी घटाओं में क्या ढूंढ रहे हैं। राधिका के आने तक मुझे क्यों नहीं सुन लेते। काफी गीत याद किए हैं मैंने उनके लिए। एक मैं ही तो हूं जो सदा साथ रहती हूं। एक मैं ही तो हूं जो सदा साथ रहती हूं। तभी कुछ कहती हूं जब वो सुनना चाहते हैं। तभी कुछ कहती हूं जब वो सुनना चाहते हैं। पवन तुम किंचित बहो ना। तुम्हारे स्पर्श से ही वो मुझे अपने हाथों में ले लेंगे। पवन तुम किंचित बहो ना। तुम्हारे स्पर्श से ही वो मुझे अपने हाथों में ले लेंगे। ये क्या। सांवरी घटाओं से सूर्य देव भी दर्शन देने लगे। सांवरी घटाओं से सूर्य देव भी दर्शन देने लगे। वो भी दर्शन के प्यासे हैं शायद। ओह कितना सुंदर दृश्य है। स्वर्ण जैसी किरणों ने शाम को छुआ और देखते ही देखते श्याम सावरे सलोने हो गए। ये मनमोहक दृश्य सिर्फ मेरे लिए, सिर्फ मेरे लिए। सांवरी घटाएं पहन के जब भी आते हैं गिरधर तो शाम बन जाती है। मुझे आशा है आपको ये कविता पसंद आई होगी। अब देशभक्ति पे, क्योंकि 15 अगस्त भी अभी आया है, ये तो मैं अब देशभक्ति पर अपनी कविता प्रस्तुत कर रही हूँ। आपने देखा होगा कि सावन के दिनों में ही ये हम 15 अगस्त आता है और उस वक्त इंद्रधनुष बनता है, हमने देखा है। तो मेरी कुछ आशा की है, मैंने कुछ प्रार्थना की है सावन से। तो सावन से कह दो कि इस बार बादलों पर वो जो इंद्रधनुष बनाए उसमें 3 ही रंग रखे। सावन से कह दो कि वो इस बार बादलों में जो इंद्रधनुष बनाए उसमें 3 ही रंग रखे। वो 3 रंग जो हमारी पहचान है, वो 3 रंग जो हमारी असलियत है।
वो 3 रंग जो हमारी पहचान है, वो 3 रंग जो हमारी असलियत है, वो 3 रंग तिरंगे की धरती के इस छोर से उस छोर तक बसने वाले हर भारतीय के आसमान पर ये इंद्रधनुष बना दिखाई दे। धरती के इस छोर से उस छोर तक बसने वाले हर भारतीय के आसमान पर ये इंद्रधनुष बना दिखाई दे। जब ये इंद्रधनुष बन जाए, फिर कुछ इस तरह बूंदे बरसाएं ये बादल के, कभी लगे होली का रंग है, कभी लगे दिवाली की फुलझड़ी है, कभी लगे होली का रंग है, कभी लगे दिवाली की फुलझड़ी है। हर दिल रंग जाए बस बसंती रंग से, हर दिल रंग जाए बस बसंती रंग से। देश प्रेम का ये इंद्रधनुषी धागा हर दिल को जोड़ रहा हो। देश प्रेम का ये इंद्रधनुषी धागा हर दिल को जोड़ रहा हो, हर भारतीय ने इसे मजबूती से पकड़ा हो। इसी धागे को बुनकर हम आज और आने वाला कल पहन लें। इसी धागे को बुनकर हम आज और आने वाला कल पहन लें। दिखा दें इस दुनिया को कि हम साथ चलने में विश्वास रखते हैं। दिखा दें इस दुनिया को कि हम साथ चलने में विश्वास रखते हैं। हम भारतीय हैं, जहां खड़े हो जाएं हम भारत वहीं बसा लेते हैं। हम भारतीय हैं, जहां खड़े हो जाएं हम भारत वहीं बसा लेते हैं। दिखा दें कि हम रंगना भी जानते हैं और रमना भी जानते हैं। दिखा दें कि हम रंगना भी जानते हैं और रमना भी जानते हैं। कह दो उन हवाओं से जो नफरतों से देखती हैं हमें, कह दो उन हवाओं से जो नफरतों से देखती हैं हमें, हमारे हौसले जलते भी हवाओं से और भड़कते भी हवाओं से हैं। हमारे हौसले जलते भी हवाओं से हैं और भड़कते भी हवाओं से हैं। आओ दोस्ती का हाथ थामकर आगे बढ़े। तुम भी जिंदा रहो, हम भी ये जिंदगी जी लें। आने वाली पुश्तों को कुछ तो देकर जाएं। हो सकता है कल हम फिर खुद अपनी पुश्त बन के आए। हो सकता है कल हम फिर खुद अपनी पुश्त बन के आए। इस धरती को खून की होली नहीं, खुशियों का सावन दें। सावन से कह दो कि इस बार बादलों में पर वो जो इंद्रधनुष बनाए उसमें 3 ही रंग रखे। वो 3 रंग जो हमारी पहचान है, वो 3 रंग जो हमारी असलियत है। मुझे उम्मीद है ये कविता आपको पसंद आई होगी। एक और देशभक्ति की कविता कहूंगी। मैं एनसीसी की कैडेट रही हूं तो थोड़ा जोश ज्यादा आपको मेरी आवाज में भी दिख रहा होगा, उसके लिए आप में भी वो जोश भर रहा होगा, मेरी उम्मीद है। तो दूसरी कविता है ये वीरों की धरती है। ये वीरों की धरती है, यहां रक्त से मां का तिलक होता है। ये वीरों की धरती है, यहां रक्त से मां का तिलक होता है। पुत्र को पीठ पर बांधकर लक्ष्मीबाई दुश्मन का संहार करती है। पुत्र को पीठ पर बांधकर लक्ष्मीबाई दुश्मन का संहार करती है। स्वयं पर मोहित स्वामी को युद्ध प्रस्थान के लिए हड़ा रानी अपना शीश दान करती है। स्वयं पर मोहित स्वामी को युद्ध प्रस्थान के लिए हड़ा रानी अपना शीश दान करती है। ये शिवाजी का देश है, महाराणा प्रताप की भूमि है, गुरु गोविंद सिंह की धरा है। ये शिवाजी का देश है, महाराणा प्रताप की भूमि है, गुरु गोविंद सिंह की धरा है। यहाँ कायरों की भाषा मत बोलो, यहाँ कायर की भाषा मत बोलो। अगर देश के लिए मर नहीं सकते तो दुश्मन की जान लेने जा रहे वीर की चरण धूलि ले लो। अगर देश के लिए मर नहीं सकते तो दुश्मन की जान लेने जा रहे वीर की चरण धूलि ले लो। स्पर्श तो करो, स्पर्श तो करो, तुम में शत्रु को मारने की हिम्मत ना आ जाए तो कहना। स्पर्श तो करो, तुम में शत्रु को मारने की हिम्मत ना आ जाए तो कहना। वो जो अपना घर छोड़कर मारने या मरने जा रहा है, वो जो अपना घर छोड़कर मारने या मरने जा रहा है, वो देश के पिता की भूमिका लेने जा रहा है। वो देश के पिता की भूमिका लेने जा रहा है। सीमाओं पर बारूद से लिपटकर दुश्मन की छाती का रक्त पीने की क्षमता उस वीर के हाथों में ही है। सीमाओं पर बारूद से लिपटकर दुश्मन की छाती का रक्त पीने की क्षमता उस वीर के हाथों में ही है। नतमस्तक हो, सम्मान करो। हमारी अगली आने वाली सांस उसके कर्म का परिणाम है। हमारी
अगली आने वाली सांस उसके कर्म का परिणाम है। शपथ है तुम्हें, यहां कायर की भाषा मत बोलो। अगर देश के लिए मर नहीं सकते तो दुश्मन की जान लेने जा रहे वीर की चरण धुरी ले लो, वीर की चरण धुरी ले लो। मुझे आशा है आपको ये कविता भी पसंद आई होगी। जैसा कि कृष्ण जी ने बताया, मेरी जज्बात नाम की एक किताब आ चुकी है, जिसमें मैं जब जज्बात नाम से कविताएं लिखती हूँ, तो आपको उम्मीद है कि वो पसंद आएगी। मैं उसी में पेश करने जा रही हूँ। होने और ना होने के दो चेहरे चुने हैं तुमने। होने और ना होने के जो दो चेहरे चुने हैं तुमने, वो उस सिक्के की तरह ही हैं जिसमें दो सूरतें होती हैं। वो उस सिक्के की तरह ही हैं जिसमें दो सूरतें होती हैं। एक सूरत के करवट बदलने से उसकी दूसरे की कीमत नहीं बदलती। एक सूरत के करवट बदलने से दूसरे की कीमत नहीं बदलती। यहां जहां तक मोहब्बत की बात है, ऐसे में करवट बदलने वाले चेहरे की कीमत और बढ़ जाती है। जो छुप जाता है उसकी चेहरे की कीमत और बढ़ जाती है। यहां जहां तक मोहब्बत की बात है, ऐसे में करवट बदलने वाले चेहरे की कीमत और बढ़ जाती है। बिल्कुल उसी तरह जैसे कमी हो जिस चीज की, उसकी जरूरत उतनी ही ज्यादा होती है। बिल्कुल उसी तरह जैसे कमी हो जिस चीज की, उसकी जरूरत उतनी ही ज्यादा होती है, और खलती भी ज्यादा है, और खलती भी ज्यादा है। शायद इसीलिए नंबरों को घोट कर पी लिया था तुमने। ये उसूल पता थे तुम्हें पहले से, इसलिए नाक होकर भी कुछ ज्यादा हो, इसलिए ना होकर भी कुछ ज्यादा हो। इसीलिए एक और जज्बात पेश कर रही हूँ, और मैं चंद्रा जी को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि वो जितनी हम जज्बात जो मैं बोलना चाह रही थी, उनका उन्होंने मौका दिया मुझे। तो एक और जज्बात पढ़ने जा रही हूँ। दिल भूल भी जाए तुम्हें तो मेरी जुड़वा पर पलके तुम्हें सजदा करना नहीं भूलती। फड़कती रहती हैं, बंद होती रहती हैं। दिल भूल भी जाए तुम्हें, मेरी जुड़वा पलके तुम्हें सजदा करना नहीं भूलती। कभी फड़कती हैं तो बंद करनी होती है। ख्वाबों में आती तुम्हारी तस्वीरें तैरने लगती हैं। ख्वाबों में आती तुम्हारी तस्वीरें तैरने लगती हैं। मुझे ख्वाब में भी तुम्हें धुंध में देखना गवारा नहीं। मुझे ख्वाब में भी तुम्हें धुंध में देखना गवारा नहीं। जब साए गिरते हैं तुम्हारे जमीन पर, मैंने उन्हीं से आगे की राह जोड़ी है। जब साए गिरते हैं तुम्हारे जमीन पर, मैंने उन्हीं से आगे की राह जोड़ी है। ख्वाब के हर टुकड़े को संभाल कर रखा है, किसी तितली के पंख की तरह। ख्वाब के हर टुकड़े को संभाल कर रखा है, किसी तितली के पंख की तरह, कि जब भी हकीकत में सामने हो तुम्हें तुम्हारी सारी अमानतें सौंप दूं। कि जब भी हकीकत में सामने हो तुम्हें तुम्हारी सारी अमानत सौंप दूं। दिखा दूं तुम्हें याद करने में मैंने दो सांसों के बीच का रास्ता भी ठहराव के लिए नहीं रखा। दिखा दूं तुम्हें कि तुम्हें याद करने में मैंने दो सांसों के बीच का रास्ता भी ठहराव के लिए नहीं रखा। हर लम्हा, हर घड़ी याद किया तुम्हें। कहीं कुछ तो होगा तुम में जो तुम्हें दुनिया से अलग करता होगा। बिना बात ही तो कोई किसी को इतना याद नहीं करता। धन्यवाद। और मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आपको बहुत सबको पसंद आ रहा है ये। तो एक और जज्बात पेश कर रही हूँ। इसमें चांद को आपने आधे होते हुए देखा है, पूरा चांद कैसे धीरे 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 आधा होता है। तो इसको एक आईने की तरह देख लीजिए। कि मेरे साथ आइए, सुनिए इस जज्बात को। ले, मैंने अपने हिस्से के चांद में से आधा चांद तुझे दे दिया। ले, मैंने अपने हिस्से के चांद में से आधा चांद तुझे दे दिया। अब इस आईने का एक टुकड़ा तेरे हाथ में है, एक मेरे हाथ में। अब इस आईने का एक टुकड़ा तेरे हाथ में है, एक मेरे हाथ में। कुछ इस तरह रखें अपने अपने हाथों में कि दूर से ही एक दूसरे को पढ़ सके।
कुछ इस तरह रखें अपने अपने हाथों में कि दूर से ही एक दूसरे को पढ़ सकें। जो कुछ भी तुझे लिखना होगा इस चांद पर ही लिख देना। जो कुछ भी तुझे लिखना होगा इस चांद पर ही लिख देना। चांद पर तेरी लिखाई उतरेगी तो साफ साफ नजर आएगी मुझे। इस किताब की दूरी आंखों के सामने उतनी ही होगी जितनी पढ़ने के लिए जरूरी होती है। इस किताब की दूरी आंखों के सामने उतनी ही होगी जितनी पढ़ने के लिए जरूरी होती है। ज्यादा पास से ये धुंधली नजर आने लगती है। ज्यादा पास से ये धुंधली नजर आने लगती है। और वैसे भी तेरी लिखाई अब तक याद है मुझे, सो दिक्कत नहीं होगी मुझे। तुझे भी नहीं होगी ना। ले, मैंने अपने हिस्से के चांद में से आधा चांद तुझे दे दिया। कुछ और जज्बात हैं, आप सुनिए मोहब्बत के बारे में कि ना आवाज ना खामोशी, बस एक ख्याल है। ना आवाज ना खामोशी, बस एक ख्याल है जो मोहब्बत को बार बार मुकम्मल करता है। ना आवाज ना खामोशी, बस एक ख्याल है जो मोहब्बत को बार बार मुकम्मल करता है। ये छोटे छोटे जज्बात हैं। एक और पेश कर रही हूं कि जब आप किसी का नाम सुनते हैं तो उसके ऊपर है ये, कोई खास नाम है तो, कि मोहब्बत की दास्तां मुकम्मल पढ़ने के लिए, मोहब्बत की दास्तां मुकम्मल पढ़ने के लिए तुम्हारा नाम सुनना ही काफी है। मोहब्बत की दास्तां मुकम्मल पढ़ने के लिए तुम्हारा नाम सुनना ही काफी है। अगला जज्बात पेश कर रही हूं, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आ रहे होंगे। हवाओं में बहती तुम्हारी खुशबू, हवाओं में बहती तुम्हारी खुशबू उन लम्हों को जमीन पर बिखेर कर भंवर बना देती है। हवाओं में बहती तुम्हारी खुशबू उन लम्हों को जमीन पर बिखेर कर भंवर बनाती है। न कदम ही चलते हैं न सोच, न कदम ही चलते हैं न सोच, एक दरिया बह निकलता है ख्यालों का। न कदम ही चलते हैं न सोच, एक दरिया बह निकलता है ख्यालों का, जिस पर सदियों से बांध बनाने की नाकाम कोशिश की है मैंने। जिस पर सदियों से बांध बनाने की नाकाम कोशिश की है मैंने। कुछ दिनों के लिए ही सही मेरी आदत तुम पहन लो ना, कुछ दिनों के लिए ही सही मेरी ये आदत तुम पहन लो ना। महसूस तो करो ये बेचैनी कितनी खूबसूरत है, महसूस तो करो ये बेचैनी कितनी खूबसूरत है। एक और जज्बात पेश कर रही हूं। आपने पत्तों के किनारे से बूंदे गिरती हुई देखी होंगी बारिश में, तो पत्तों के किनारे से गिरती सावन की ये बूंदे, पत्तों के किनारे से गिरती सावन की ये बूंदे जमीन पर गिरते ही एक साथ कई कहानियां लिखेंगे। पत्तों के किनारे से गिरती सावन की ये बूंदे जमीन पर गिरते ही एक साथ कई कहानियां लिखेंगी। कुछ पढ़ी जाएंगी, कुछ आंखों में भरेंगी, कुछ पढ़ी जाएंगी, कुछ आंखों में भरेंगी। बरसने भीगने का ये सिलसिला बस यूं ही चलता रहेगा, बरसने भीगने का ये सिलसिला बस यूं ही चलता रहेगा। एक और कविता पेश कर रही हूं। खुली किताब के सफ़हे उलटते रहे, खुली किताब के सफ़हे उलटते रहे, हवा चले न चले दिन पलटते रहे, हवा चले न चले दिन पलटते रहे, खामोशी बिछाकर यूं ही इर्द गिर्द, खामोशी बिछाकर यूं ही इर्द गिर्द अपनी आवाज को उसका समझते रहे, खामोशी बिछाकर यूं ही इर्द गिर्द अपनी आवाज को उसका समझते रहे, ख्वाब बीजकर जिंदगी उगाते रहे, ख्वाब बीजकर जिंदगी उगाते रहे, रेत तराश कर शाम गुजारते रहे, खुली किताब के सफ़े उलटते रहे, हवा चले न चले दिन पलटते रहे। अब माँ की बात कर लें
माँ के बारे में जो ये कविता है, छोटी सी कविता है ये। तुझसे रोशन न कोई हुआ है न होगा, तुझसे रोशन न कोई हुआ है न होगा, खुदा भी मुझ तक तेरी दुआओं से होकर गुजरता है। खुदा भी मुझ तक तेरी दुआओं से होकर गुजरता है। बहुत धीरे से भी पुकारूं तो भी तू मुझे सुन लेती है, बहुत धीरे से भी पुकारूं तो भी तू मुझे सुन लेती है। जाने कैसे तू मेरे अनकहे दर्द चुन लेती है, जाने कैसे तू मेरे अनकहे दर्द चुन लेती है। जहां मैं कमजोर हूं वहां मेरी ताकत है तू, जहां मैं कमजोर हूं वहां मेरी ताकत है तू, जो नजर से बचा के रखे वो तावीज है तू। माँ मेरे होने का दस्तावेज है तू, माँ मेरे होने का दस्तावेज है तू। उम्मीद है पसंद आ रही होंगी आपकी कविताएं। एक और जज्बात पेश कर रही हूं, मेरे पास समय है अभी 1 मिनट बचता है। कि पतझड़ के मौसम में बहारों को सजा रखा है, पतझड़ के मौसम में बहारों को सजा रखा है, उसने ख्वाब आंखों में छुपा रखा है। पतझड़ के मौसम में बहारों को सजा रखा है, उसने ख्वाब को आंखों में छुपा रखा है। धुंध की चादर को खुद पर ओढ़कर उसने खुद को दुनिया से छुपा रखा है, धुंध की चादर को खुद पर ओढ़कर उसने खुद को दुनिया से छुपा रखा है। कहीं सुन लेना कोई कहने से, कहीं सुन लेना कोई कहने से उसने कहानी को किताबों में छुपा रखा है, कहीं सुन लेना कोई कहने से उसने कहानी को किताबों में छुपा रखा है। पतझड़ के मौसम में बहारों को सजा रखा है, उसने एक ख्वाब आंखों में छुपा रखा है। एक और आखिर में जज्बात पेश करती हूँ। कृष्णा जी वक्त है मेरे पास? कोई जबान होती कहाँ इसके पास, एक खुले आसमां के नीचे बिछी चादर पर उगे सैकड़ों गोल, उनकी बीच से गुजरती हवा जब दरख्तों पर बैठे गुलों को परवाज देने पर मजबूर करती है और खुमारी खुद की आंखों में उतर आती है, महसूस हो जाता है कि किसी ने दूर से कुछ कहा है। मोहब्बत लफ्जों की मोहताज नहीं होती, मोहब्बत लफ्जों की मोहताज नहीं होती। बहुत बहुत धन्यवाद।